بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله سبحانه وتعالى ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب وقال صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من إيمان وقال إن الله جميل يحب الجمال حاضرین جمعہ دینی و ملی بھائیوں ماؤں بہنوں اس دنیا میں مختلف قسم کے مخلوقات پائے جاتے ہیں ان میں سے سب سے بہتر مخلوق اللہ رب العزت نے بتایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ سب سے بہترین شکل و صورت ہم نے انسان کو دیا ہے یا اللہ رب العزت نے ہمیں اطلاع دیا جتنے بھی مخلوقات ہیں ان میں سب سے بہتر ہمیں بنایا اسی چیز کی اطلاع دوسرے مقام میں کچھ یوں دیا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ ہم نے آدم کے اولاد کو باعزت مکرم و محترم بنا دیا اور اس کا اندازہ ہم اور آپ آسانی سے کر سکتے ہیں ساری مخلوقات کو اللہ رب العزت نے انس و جن کے لیے پیدا کیا ظاہری بات ہے ہمیں بھی کسی کے لیے پیدا کیا ہوگا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون یعنی تمام مخلوقات کو سورج ہو ہمارے لیے چاند ہو ہمارے لیے زمین ہو ہمارے لیے آسمان ہو ہمارے لیے کھانا پانی ہو ہمارے لیے جانور سب ہیں سب ہمارے لیے حتیٰ کہ انسان کو مارنا ممنوع بلا وجہ لیکن ان کو کھانے کے لیے بھی ہم مار سکتے ہیں ساری مخلوقات کو اللہ رب العزت نے انسان کے لیے بنایا تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمیں اتنا کچھ دیا ہے تو ہمیں بھی کسی چیز کے لیے بنایا ہوگا اور وہ ہے کہ اللہ رب العزت نے بتایا کہ ہم نے انس و جن کو صرف اور صرف ونلی اسی لیے بنایا ہے تو اللہ کی عبادت کریں آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک آیت تلاوت کی گئی سوال یہ ہے کہ ہم سب کے سب اس دنیا میں ہیں اللہ رب العزت نے عبادت کے لیے تو اخلاص کا حکم دے دیا کہ صرف اسی کی عبادت ہوگی
उसके अलावा किसी की इबादत नहीं होगी और ना ही उसके इबादत में किसी को शरीक माना जाएगा। तन्हा सिर्फ उसी की इबादत होगी और किसी की नहीं। लेकिन लफ्ज़ मोहब्बत है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस मोहब्बत में दूसरों को भी शरीक किया। ये नहीं कहा कि तन्हा सिर्फ हमारे से मोहब्बत करो और दुनिया सारी चीज़ों की मोहब्बत प्यार उल्फत सबको छोड़ दो। इसका मतलब ये है कि हमें ये पता लगाना होगा कि मोहब्बत का असली हकदार कौन है। उसी चीज़ को मुख्तसर अंदाज में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत में हमें इत्तला दिया है कि मोहब्बत का असली हकदार कौन है, हमें किससे मोहब्बत और प्यार करनी चाहिए, हमें किससे उल्फत और मोहब्बत करनी चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बताया वमिनन्नास, कुछ लोग ऐसे हैं, सारे लोग नहीं, यानी लोगों की दो किस्में हैं, एक इधर और एक इधर। कुछ लोग कैसे हैं, एक किस्म कैसी है, वमिनन्नास मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादा, अल्लाह के अलावा और उससे जो घटिया है, अल्लाह से कमतर सब है, तो अल्लाह के अलावा जितने होंगे सब अल्लाह से कमतर होंगे। कि अल्लाह के अलावा उससे कमतर चीजों को माबूद बना रखा है। वमिनन्नास मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादा, काम क्या करते हैं, युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह, और अल्लाह से कमतर उसके अलावा जिसको माबूद बना रखा है उससे वैसे ही मोहब्बत का दावा करते जैसे अल्लाह से मोहब्बत होनी चाहिए, यानी उसके लिए जान माल सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार रहते हैं। आपने उसका नज़ारा चंद दिनों पहले भी देखा, देखते आ रहे हैं और देखते रहेंगे, अल्लाह ऐसा ना करे। तो अपने माबूद को वैसे ही मोहब्बत का दावा करते और करने की कोशिश करते हैं जिस तरीके से वो अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते। लेकिन फिर हमारे बारे में अल्लाह ने क्या इत्तला दिया, वल्लज़ीन आमनू, लेकिन जिनके दिल में ईमान है, जो ईमान वाले हैं, अशद हुब्बन लिल्लाह, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कहीं ज्यादा इन लोगों के बनिस्बत मोहब्बत करता है। ये इत्तला दिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, गोया कि तमाम मोमिनों के बारे में जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यह इत्तला दिया कि मोमिन कैसा होता है जो अल्लाह की मोहब्बत को सारी मोहब्बतों पर तरजीह दे देता है, यहां पता चला कि अल्लाह से मोहब्बत होती है, अल्लाह से मोहब्बत होनी चाहिए और सारी चीजों पर यह मोहब्बत गालिब होनी चाहिए। अब उसके बाद धमकी दिया कि ठीक है, आप अल्लाह के अलावा कमतर चीजों से मोहब्बत करते हो, तो उनके बारे में बताया वलौ यरल्लज़ीना ज़लमू इज़ यरौनल अज़ाब अन्नल क़ुव्वत लिल्लाह जमीआ, एक दिन आएगा जब यही जालिम यानी अल्लाह के अलावा से मोहब्बत करने वाले अजाब को देखेंगे, जहन्नम के अजाब को जिस दिन देखेंगे, और ये जान जाएंगे कि सारे माबूद जिनकी हम इबादत कर रहे थे सारी क़ुव्वत और ताकत खत्म है, वअन्नल क़ुव्वत लिल्लाह जमीआ, जितनी भी ताकतें हैं यहाँ सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हैं। तो उसके बाद महजूफ कर दिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, होगा क्या उनका, उस वक्त सारे वो अपनी इबादतों को भूल करके और कहेंगे रब्बे कायनात दुनिया में वापस कर दे और मैं दोबारा तेरी मोहब्बत करूँगा। तो आज हमारे पास टाइम है, वक्त है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सच्ची मोहब्बत करें। मोहब्बत अल्लाह से होती है और अल्लाह ही मोहब्बत का हकीकी हकदार है, बकिया लोगों की मोहब्बत होती है उसे इनकार नहीं। दूसरी आयत में हम चलें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या बताया, कुल, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चुपके से नहीं बताना है, अपने आप तक महदूद नहीं करना है, ऐलान करो सड़कों पर,
सारी दुनिया वालों तक पहुंचा दो, चंद लोगों तक नहीं, इस तरह ऐलान करो कि ये ऐलान पूरी दुनिया में गूंज उठे। कुल इनका ना आबाउकुम, तमाम रिश्तेदारियां जिक्र किया, क्योंकि हम हैं, जारी बात है, हम कहीं से पैदा हुए हैं यानी माँ बाप, हमसे कोई पैदा हुआ है यानी बच्चा बच्ची, जिसके जरिए से पैदा हुआ है यानी बीवी और शौहर, और वहां जो लोग रहते हैं यानी खानदान, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिक्र किया। कुल इनका ना आबाउकुम, अगर तुम्हारे माँ बाप, व अबनाउकुम, तुम्हारे अपने हकीकी बच्चे और बच्ची, व इख्वानुकुम, और तुम्हारे बाप दादा की तरफ से जो तुम्हारे रिश्तेदार हैं यानी भाई बहन, व अज़वाजुकुम, रिश्तेदार और निकाह के जरिए से जो रिश्तेदारियां कायम हुई हैं यानी बीवी शौहर, और आपने जो कमाया है, वह अमवाल उनक तरफ तुमूहा, और जो माल आपने अपने हाथ से कमाया है मेहनत से, जारी बात है उससे भी मोहब्बत होगी, वो तजारत उन, और आपकी तजारत उससे भी मोहब्बत होगी, वो मसाकिन आपके घर जहां आप रहते हैं डेकोरेशन करा करके अच्छे अंदाज से, बिल्कुल इनसे मोहब्बत होती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इत्तला दिया, माँ बाप से होती, बच्चे बच्ची से होती, भाई बहनों से होती, खानदान वालों से होती है मोहब्बत, बीवियों और शौहरों से होती है, घर से होता, माले तजारत से होता, माल से होता, तजारत सबसे मोहब्बत है, इसकी मोहब्बत का इनकार अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किया नहीं किया, कहा इनसे मोहब्बत करो, लेकिन उसके साथ बताया कि अगर इनकी मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत से गालिब हो गई, यानी अगर इन तमाम चीजों से जिनसे मोहब्बत किया जाता है आप कर रहे हैं, इन पर अल्लाह और उसके रसूल और अल्लाह के रास्ते में जिहाद से मोहब्बत पर गलबा नहीं होना चाहिए, टकराव हो जाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत को सारी मोहब्बत पर तरजीह दीजिए। इसीलिए साद बिन अबी वक्कास अपनी माँ से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे, लेकिन जब उन्होंने ये कहा कि मैं धूप से साए में नहीं आएगी, कंघी नहीं करेगी, खाना नहीं खाएगी, जब तक तू कुफ्र नहीं करता, काफिर नहीं हो जाता, उन्होंने कहा ऐ माँ, 100 जान भी हो एक एक करके निकले तो अल्लाह और उसके रसूल पर गालिब नहीं हो सकते, मोहब्बत सबसे होती है। तो यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस आयत में हमें क्या इत्तला दिया, मोहब्बत बहुत सारी चीज़ों से होती है। आप जाएंगे मार्केट में, फल बिक रहा है, जो अच्छी चीज़ होगी उसको खरीदेंगे, जारी बात है उससे मोहब्बत है, खरीद कर ला रहे हैं, कपड़ा है, घर है, माँ है, बीवी है, सारे लोग हैं, लेकिन एक मोहब्बत अल्लाह और उसके रसूल से भी है, तो अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत को हमेशा टकराव पर गालिब आना चाहिए। ये ईमान वालों के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इत्तला दिया, कहा कि अगर इनकी मोहब्बत, ये 8-10 चीजें हैं, अगर अल्लाह और उसके रसूल और जिहाद की मोहब्बत पर गालिब हो जाए, फतरब्बसु, तो इंतजार करो, और याद रखो इन अल्लाह ला यहदिल कौम अल फासिकीन, अल्लाह रब्बुल इज्जत फासिक, नाफरमान, गुनहगारों को हिदायत नहीं देता। गोया कि अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत पर अगर किसी चीज की मोहब्बत गालिब आ जाए, तो उसको होशियार हो जाना चाहिए कि मेरी पटरी बदल रही है। यही नहीं, कुरान करीम की एक तीसरी आयत भी सुना दूं, कुल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दिया, ऐलान करो, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत से वाकई मोहब्बत है और होनी चाहिए, फत्तबिउनी, तो मेरी इत्तेबा करो, युहिब्बुकुम अल्लाह, अल्लाह की भी मोहब्बत उनको मिल जाएगी। इन तमाम आयतों से ये पता चला कि अल्लाह मोहब्बत का मुस्तहिक है, और सबसे ज्यादा मोहब्बत का हकदार वही है, और अगर उसकी मोहब्बत पर किसी की मोहब्बत को तरजीह हो रहा है इस दिल में, तो हमें अपना मुहासबा करना होगा। ये देखें कि हम जिन तमाम चीजों से मोहब्बत करते हैं, उनके असबाब क्या हैं, उनके वजूह क्या है, रीजन और कारण क्या है क्यों हम उनसे मोहब्बत करते हैं,
और क्या ये चीजें अल्लाह रब्बुल इज्जत के अंदर पाई जा रही हैं कि नहीं पाई जा रही है। छोड़ दीजिए कुरान और हदीस जो हमें कह रहा है हम जिस वजह से किसी से मोहब्बत करते हैं क्या वो वजह अल्लाह रब्बुल इज्जत के अंदर है, और अगर है तो ज्यादा है कि कम है। अगर वो चीज अल्लाह के अंदर ज्यादा है तो अल्लाह से ज्यादा मोहब्बत होनी चाहिए। वो चीजें दुनियावी चीजों में ज्यादा है तो दुनिया वालों से मोहब्बत करना चाहिए। आइए एक मुहासबा करें कि इंसान इस दुनिया में किसी चीज से मोहब्बत करता है तो या तो उसके जात की खूबसूरती की बिना पर मोहब्बत करता होगा कि वो जात उसका उसके जो है जिस्म खूबसूरत है, या तो खूबसूरत के साथ साथ खूबसूरत पर भी मोहब्बत करता है। तो क्या ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां पाई जा रही है कि नहीं। हम चले कुरान करीम को देखें कि दुनिया में जितने भी जमीन और आसमान में जो कुछ है अगर हम खूबसूरती की बिना पर मोहब्बत करते तो क्या अल्लाह के अंदर खूबसूरती पाई जा रही है कि नहीं। कुरान करीम की आयत देखें, अपनी तरफ से किसी को कहने की कोई जरूरत नहीं क्योंकि कुरान में सब कुछ मौजूद है, सिर्फ समझने की जरूरत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या बताया, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्श, जमीन और आसमान को खूबसूरती देने वाला रब्बे कायनात है। जितनी भी चीजों को आप खूबसूरत पा रहे हो इस दुनिया में उनको खूबसूरती दिया किसने, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इत्तला दिया, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्श यानी अल्लाह आसमान और जमीन को रोशनी देने वाला है, खूबसूरती देने वाला है। जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जमीन आसमान और उसके अंदर मौजूद तमाम चीजों को खूबसूरती उसने दिया तो वो कितना खूबसूरत होगा। चलिए हम अपनी तरफ से ये अकली दलील नहीं देंगे, आइए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछें कौन सबसे खूबसूरत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया कि मेराज ने आपने अपने रब को देखा तो कहा नूर उन अन्नारा, वो नूर था हमारे और रब्बे कायनात के दरमियान। तो मैं अल्लाह को देख कैसे सकता था जो नूर को देख नहीं सकता और रब्बे कायनात की रोशनी को कैसे देखेगा। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हिजाबहु अन्नूर, अल्लाह और हमारे दरमियान जो सित्र और पर्दा है कि अल्लाह नजर नहीं आ सकता इस दुनिया में, क्या है क्यों नहीं नजर आ सकता, हिजाबहु अन्नूर उसका पर्दा नूर है। लो कशफहु, अगर उस नूर के पर्दे को अल्लाह हटा दे लअहरकत सुबहात वजही, तो उसके चेहरे की चमक और खूबसूरती जला देगी। मनतहा इलैह बसरहु मिन खल्क़िही, इंसान उलमा ने तो यह कहा कि अल्लाह की निगाह जहां पर पहुंचती है, लेकिन हम इतना ही मान लेते हैं कि इंसान की निगाह जहां तक पहुंचती है, तो उसके नूर की चेहरे की चमक इंसान की रोशनी जहां तक पहुंचती है उसको जला देगी। आप अंदाजा लगा लीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत, ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लअहरकत सुबहात वजहिही मनतहा इलैहि बसरहु मिन खल्क़िही, ये ज़ईफ रिवायत ने मुस्लिम शरीफ की रिवायत है कि उसके चेहरे की चमक अगर पर्दा हट जाए तो जहां तक इंसान की निगाह पहुंचती है यानी पूरी दुनिया जल जाएगी, क्योंकि तकरीबन हर इंसान की निगाह कहां तक जलती है। अब इससे पता चल गया कि अल्लाह का चेहरा कितना खूबसूरत है, जो खूबसूरती दे रहा है वो कितना खूबसूरत है। और खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया सिर्फ चेहरे की खूबसूरती और चमक को बताया। एक आयत और एक हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आइए वो हदीस जिसके बारे में बताया कि इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
एक मर्तबा लोगों में बताया कि वह शख्स जिसके दिल में जर्रा बराबर भी घमंड और गुरूर है, जर्रा बराबर भी घमंड और गुरूर है, वो जन्नत में नहीं जा सकता। बड़े आदमी थे, हमेशा वो उनके कपड़े रहते अच्छे रहते थे, जूते चप्पल अच्छे रहते थे, यानी हमेशा खूबसूरती को पसंद करते थे। तो कहा अल्लाह के रसूल, इंसान तो चाहता है कि उसके जूते सही हों, उसके कपड़े सही हों। कहा नहीं, इन्नल्लाह जमील युहिब्बुल जमाल, अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद खूबसूरत है और खूबसूरती अपनाने को पसंद करता है। तो इससे गुरूर और घमंड, अच्छे कपड़े पहनने, अच्छे जूते चप्पल पहनने, अच्छे गाड़ी रखने, अच्छा घर रखने, इससे गुरूर नहीं होता। गुरूर तो ये होता है कि इंसान दूसरे को छोटा समझे और किसी पर जुल्म करे। बतरुल हक व गमतुन नास। बहरहाल यहां बताया कि अल्लाह जमील है और जमाल को पसंद करता है। तो खुद अल्लाह जमील है। मामान अल जमील, जमील किसे कहते? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नहीं कहा वो जिस्म के हिसाब से जमील है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नहीं कहा वो सिफात के एतबार से जमील है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये नहीं कहा कि वो काम के एतबार से जमील है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुतलक कहा अपने बारे में कि इन्नल्लाह जमील, गोया कि हर एतबार से वो खूबसूरत है, जात के एतबार से भी, सिफात के एतबार से भी, यानी सीरत के एतबार से और किरदार के एतबार से भी जमील है। हर एतबार से जब वो जमील है, आप दुनिया में देखते हैं कि जो खूबसूरत हो, सामान जाते हैं देखने, खूबसूरती को पसंद करते, लेकिन ये मताउल हयात दुनिया, ये दुनियावी जिंदगी है और ये खत्म हो जाएंगे। तो फिर ऐसे जमील को क्यों ना पसंद करें जो कभी खत्म होने वाला नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जात के एतबार से जमाल की एक झलक आपको दिखा दी गई, उसका चेहरा इतना खूबसूरत जो आसमान जमीन सबको खूबसूरती दे रहा हो, तो एक एतबार से तो ज्यादा हकदार हुआ हर एक से। सबसे मोहब्बत कीजिए, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत पर जब गालिब आने लगे तो उनको छोड़ दीजिए। ऐसे ही आइए, खूबसूरत भी है अल्लाह ताला की नहीं, उसके जो है औसाफ, उसकी खूबियां वो अच्छी हैं कि नहीं, खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान हकीम के अंदर फरमाया, वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा वजरुल लजीन युल्हदून फी अस्माइहि सयज़ौन मा कानू यअमलून। अल्लाह के अच्छे अच्छे नाम है, लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज्जत के अच्छे नामों से पुकारो। ये खुदा कह करके, गाट कह करके, ये अल्लाह का अच्छा नाम नहीं है। अल्लाह का नाम रहमान है, रहीम है, गफूर है, वदूद है, लतीफ है, रहमान रऊफ है, इनके लगे जरिए से पुकारो। अल्लाह रब्बुल इज्जत के अच्छे अच्छे नाम है, उनका मफहूम देखोगे तो उनका अच्छा नाम पता चलेगा। अब देखिए, इंसान दुनिया में या तो जाती खूबसूरती की बिना पर उससे मोहब्बत करता, या अगर उसके पास कुछ होता है उसके लालच में मोहब्बत करता है, पाए या ना पाए, हो सकता है उससे मिल जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिर्फ एक सिफत देख लीजिए, रहमान की सिफत के सामने सारे लोग फेल हो जाएंगे। रहमान माने जिसके अंदर रहमतों के, मेहरबानियों के रखने की जगह ना हो, इतने मेहरबानियां हो। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बताया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास 100 रहमतों थी, रहमतें थी, 99 अपने पास रखा है और एक पूरी इंसानियत को दिया है। तो सिफात के एतबार से भी सबसे ज्यादा खूबसूरत हुआ। आप जाइए, रहमान है, रऊफ है, लतीफ है, वदूद है, खुद मोहब्बत करता है। तो जब अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां जात के एतबार से सबसे ज्यादा खूबसूरती पाई जा रही है, तो हमें उसी से मोहब्बत करनी चाहिए। सिफात के एतबार से सबसे ज्यादा खूबसूरती, सबसे ज्यादा अच्छाई पाई जा रही है, किसी की सिफत भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के इस सिफत पर, किसी भी सिफत पर गालिब नहीं हो सकती। अलीम ले लीजिए, अल्लाह जानता है, क्या जानता है, जो कुछ हो चुका, जो कुछ हो रहा है और जो कुछ होगा, उसको जानता ही नहीं है, बल्कि
इसके होने से, जो जमीन व आसमान की तखलीक से 50,000 साल पहले लिख रखा है, तो जानता कब से है इसकी कोई हद नहीं है। क्या है किसी के अंदर ऐसी कोई खूबी जिससे हम इस दुनिया में मोहब्बत करते हैं? मोहब्बत करनी चाहिए, होनी चाहिए, कीजिए, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत पर इनकी मोहब्बत को गालिब नहीं होना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला जिस तरीके से हमें मुसलमान घर में पैदा किया, बहुत तेरा शुक्र एहसान है। कहीं दूसरी जगह चला जाता तो पता नहीं इस्लाम की तौफीक मिलती या ना मिलती। कम से कम अपने घरेलू अंदाज ही से हमें इस्लाम की तौफीक तो मिल गई, तो इस्लाम पर अमल करने की तौफीक दे। अल्हम्दुलिल्लाह والصلاه والسلام على سيدنا رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه اما بعد تیسری وجہ جو کسی سے محبت کرنے کی ہے تو اس کے پاس ہے اور دیتا بھی ہے صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے جو ہے بھی اور دیتا بھی ہے بقیہ بہت کم ملیں گے ہوتا تو بہت ہے ہم سڑکوں پر अपने ऊपर बहुत सारी जगहों में फालतू जगहों में हराम के जचरियों में आप नहीं मैं हो या कोई भी हो जाये कर देंगे। ये पैसे ही की बात नहीं, बहुत सारी चीजों का। हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत से सेहत और तंदुरुस्ती दिया है, मोहसिन अल्लाह अकबर हैया अला सलाह कह रहा है, क्या हम बिस्तर को छोड़ते हैं? नहीं छोड़ पाते। हमारे दुकान पर जबून और ग्राहक बैठा हुआ है, ये हमारे जहन में बात नहीं आती कि इस ग्राहक को भेजा किसने है, उस ग्राहक के पास जो पैसे लेकर खरीदने आया है पैसा किसने दिया है। नहीं, थोड़ा सा दे लूं, ये ग्राहक कहीं दूसरी जगह ना चला जाए, ये हमारे जहन में नहीं आता। जिसने इस ग्राहक को भेजा है वो एक के बजाय दो भेज सकता है। तीसरी सिफत जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के अंदर है वो देता भी है, और इसीलिए आप देखेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर जगह पढ़ने का आदर। खाना खाओ बिस्मिल्लाह, वजू करो बिस्मिल्लाह, मस्जिद में आओ बिस्मिल्लाह, घर में जाओ बिस्मिल्लाह, कहीं भी कोई भी काम, कोई भी काम शुरू करने से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने का की जो है हमें रहनुमाई की। क्यों? रहमान कहते हैं जिसके अंदर रहमतें हों, और रहीम कहते हैं जो उन रहमतों को बांटे। तो अब अगर हो नहीं तो बांटेगा कहां से, और जरूरी नहीं कि है तो वो बांटे भी। रब्बे कायनात के बारे में खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने और उसके रसूल ने इत्तला दिया कि वो रहमान है, उसके रहमत का खजाना बांटने से कम नहीं होगा। एक मरतबा मिसाल दिया कि ये जो चिड़िया गई समुंदर से, ये चिड़िया जो गई समुंदर में उसने अपने चोंच को मारा, पानी कितना निकाला। अल्लाह रब्बुल इज्जत इतना बांटने के बाद भी उतना भी कम नहीं हुआ है, इतना रहमत है और बांटता भी है। तसव्वुर कीजिए, तसव्वुर कीजिए हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत कितना देता है। अरे हमें छोड़िए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी करने वाले, अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ शिर्क करने वाले, अल्लाह रब्बुल इज्जत को गाली देने वाले, उनको भी अल्लाह देता है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बताया, जो कुछ मैं आपको दिया हूं, पूरे दुनिया वालों को दिया हूं, अगर उसकी कीमत मक्खी के पर के बराबर भी होती तो ये काफिर मेरी नाफरमानी करता है, उसको मैं चुल्ली भर पानी ना देता, लेकिन इसकी हमारे यहां कोई वैल्यू नहीं है। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के रहीम होने का एक नजारा है कि वो इतना देता कि अपने मुखालिफ गाली देने वालों लड़ने वालों को भी वो देता। हमने जितने भी उसकी मुखालफत में घर बनते हैं तो पैसा कहां से आता, वो ईंट वो गारे कहां से आते, सब अल्लाह रब्बुल इज्जत देता है। अल्लाह ताला ने बताया कि अगर जमीन और आसमान और उसके अंदर मौजूद तमाम चीजों की वैलू हमारे यहाँ मक्खी के पर के बराबर भी होती तो एक काफिर को मैं चुल्लू भर पानी ना देता, लेकिन इसकी हमारे यहाँ कोई वैलू नहीं। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बताया, कुल मन हर्रम ज़ीनत अल्लाहि अल्लती अखरज लिबादिही वत्तय्यिबात मिनर रिज़्क़, पूछो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
और ए उम्मत मुस्लिमा सबसे पूछो कि किसने अल्लाह रब्बुल इज्जत की जीनतों को हराम किया है, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत की ने जितनी भी अच्छी चीजें उतारा है सबको हराम नहीं किया है। वत्तय्यबात मिन रिज़्क, और अच्छी रोजी को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किसी के लिए हराम किया ही नहीं, चाहे उसका बंदा हो, फरमा बरदार बंदा हो या नाफरमान बंदा। हमें खुद अपने आप को देखें, कितनी मरतबा अल्लाह की नाफरमानी करते, हम में से कितने हैं जो अल्लाह को बुरा भला कहते, कभी छीना खाना पानी। कुल मन हर्रम ज़ीनत अल्लाह अल्लती अखरज लिबादिही वत्तय्यबात मिन रिज़्क, कुल हिया लिल्लज़ीना आमनू, ये दुनिया में मोमिनों के लिए भी है और गैर मोमिनों के लिए भी है। खालिसतन लक मिन, लेकिन हिया लिल्लज़ीना आमनू, लेकिन मोमिनों के लिए, आखरत में सिर्फ मोमिनों के लिए होगा, गैर मोमिन के लिए नहीं होगा। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत की मेहरबानी है। आप देखें अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़ात के एतबार से खूबसूरत, अल्लाह रब्बुल इज्जत सिफात के एतबार से खूबसूरत, अल्लाह रब्बुल इज्जत अफाल के एतबार से खूबसूरत, और उसके बावजूद हम क्या करते हैं, अल्लाह की मोहब्बत पर और उसके रसूल की मोहब्बत पर दूसरे लोगों की मोहब्बत को तरजीह देते हैं। हम उसकी मिसालें नहीं देंगे, लड़का एक हराम चीज खरीदने के लिए कहता है उसको पैसे दे देते, आप जाइए मार्केट में देखिए, ऐसे ऐसे कपड़े इसमें ज़ीरूह की तस्वीरें मौजूद होंगी, आप जाइए देखिए, वही आपका लड़का जब जिद में आ जाएगा या किसी भी चीज़ में, हराम चीज़ उसके लिए खरीद देते। सबकी बात नहीं है लेकिन लोग कर रहे हैं। क्या अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपकी रोज़ी को तंग किया? नहीं। क्या उस वक्त हमारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत थी? अगर अल्लाह की मोहब्बत होती तो कुल इन कुंतुम तुहिब्बुनल्लाह फत्तबिउनी, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, अल्लाह मोहब्बत करता है कि नहीं, ये तो बहुत बड़ा दर्जा है, ये हमें जानने के लिए, हम मोहब्बत कर रहे हैं ये तो हम जानते हैं, अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है ये कभी किसी आएंगे कि किन चीज़ों से अल्लाह हमसे मोहब्बत करेगा। अगर हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत से मोहब्बत है तो ज़ाहरी बात है क्या सिर्फ हम फरमा बरदारी करेंगे, नाफरमानी अल्लाह रब्बुल इज्जत की नहीं करेंगे, और अगर नाफरमानी हो जाए तो फौरन अल्लाह तआला की तरफ रुजू करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे दिलों में दुनियावी मोहब्बत को, चाहे इंसानी शक्ल में हो या हैवान की शक्ल में हो या बेजान की शक्ल में हो, डाल रखा है, तो उन पर अल्लाह की मोहब्बत को गालिब ना आने देना। जब ये कभी भी शैतान की वजह से दूसरों की मोहब्बत हमारे ऊपर गालिब होने लगे तो हमें मुतरब्बे और ख़बरदार कर देना, इसी को कहते हैं हिदायत। अल्लाहुम्मा देना, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें खैर काम की तौफीक दे। और इसीलिए हम क्या पढ़ते हैं, दिल से पढ़िए नमाज, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, यही तो है, सिरात मुस्तकीम की हिदायत दे, यानी जब भी अल्लाह हमारी मोहब्बत पर दूसरे की मोहब्बत तरजीह होने लगे तो हमें तौफीक दे उससे रुक जाऊं मैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत का दावा है, अल्लाह ताला ने क्या सिखाया था, इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु शायद वही हैं या अम्र इब्न अबी सलमा, दोनों में से एक हैं कोई, क्योंकि इब्न अब्बास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके खालू थे, और अम्र इब्न अबी सलमा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीवी के लड़के थे, दोनों बच्चे थे, रसूल के घर आते थे, उनको सिखाया करते थे बच्चों में, उन्हें बताया था, जान लो अगर पूरी दुनिया मिलकर के कोई फायदा तुम्हें देना चाहे लेकिन रब्बे कायनात वो फायदा तुम तक नहीं लाना चाहता है तो नहीं हो सकता वो फायदा, और अगर पूरी दुनिया मिलकर के कोई नुकसान देना चाहती है लेकिन अगर रब्बे कायनात वो नुकसान आप तक नहीं देना लाना चाहता तो नहीं आ सकता वो नुकसान। अल्लाह की मोहब्बत को दूसरों की मोहब्बत पर तरजीह दीजिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें ज़ाय नहीं करेगा, और फला यगुर्रनक तकल्लुब अल्लज़ीन कफरू फिल बिलाद, जमीन में आप देख रहे हो दूसरे अच्छी अच्छी हुकूमतों के मालिक, माल के मालिक, जायदाद के मालिक आपसे धोखे में ना डाल दें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत कभी कभी ढील देता है सख्ती से पकड़ने के लिए किसी को, ये नेमतें देता है।
अल्लाह रब्बुल इज्जत से नेमतें मांगिए और तौफीक दीजिए। इन्नल्लाहु मलाइकातुहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। ऐसे ही फायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए जरियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।